स्वामी जी, क्योंकि एलर्जी की बात हो ही रही है। 80% हमारा दिमाग ना कोलेस्ट्रॉल से बनता है, वो घी और तेल से मिलता है मेरी बहन जी जी। मेरी बहन, क्योंकि एलर्जी की बात हो ही रही थी स्वामी जी, तो सबसे कॉमन एलर्जी है छींकें आना, आंख और नाक से पानी बहना। ऐसे में लगातार जब छींकें आती हैं या आंख नाक से बेहिसाब पानी बहने लगता है, तो क्या उपाय करें कि इंस्टेंट इनसे राहत मिले और ये परेशानी आगे ना हो? कल एक बहन आई शर्मिला, उसको पार्किंसन, आंख में आंसू बनने बंद हो गए, मुंह में सलाइवा बंद हो गया और उसको कफ कोल्ड भी सब ठीक हो गया, खाली 7 दिन में पंचकर्मा षटकर्मा करने से। इसलिए जो ज़्यादा ही ऐसे परेशान आत्मा हैं वो पतंजलि वेलनेस में आ जाएं। और हम 89546611 नंबर भी इसलिए चलाते रहते हैं, नहीं तो लोग ठगी के शिकार होते हैं। जो ज़्यादा ऐसी दिक्कत हो जाए, और ये जो नीचे ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है ना, पता नहीं ये कुछ क्या हो गया बिहार में, बहुत आपस में गोली मारी हो रही है। योग करें, अरे भाई सोचो तो सही, एक खुदा, एक अल्लाह, एक गॉड, एक वाहिगुरु काल परमात्मा, एक ही आत्मा सबके भीतर। ये नफरत कब खत्म होगी? ये ठीक नहीं है भाई। देखो, योग करने से प्यार मोहब्बत भी बढ़ती है। देखो, ये भी एक बात बताता हूँ। और ये आपस में मार धाड़, एक दूसरे के प्रति घृणा नफरत है ना, योग से ही युद्ध खत्म होगा। आदमी जो क्रुद्ध हो रहा है, क्रोध की जगह बोध जागृत होगा। बोध गया में यही तो संदेश दिया था। हाँ, और बोध गया बिहार में, और बिहार में विहरण करते थे हमारे साधु संत महात्मा। अब वहाँ आपस में झड़प हो रही है, 3 लोगों की बोलो मौत हो गई सुबह सुबह। ये ठीक नहीं है। तो भाई वापस योग की तरफ लौटो, अपने मूल स्वभाव, मूल प्रकृति की ओर लौटो और सारी विकृतियों से मुक्ति पाओ। तो आंखों में बहुत आंसू आते हों और आंखें लाल नहीं होनी चाहिए तो दृष्टि, बाकी जो कोमल आंखें हैं, बच्चे हैं और जिनकी आंखें लाल रहती हैं, उनको सौम्य या आई ग्रिड। कान में अलग अलग तरह की घू आती हो तो ईयर ग्रिड ड्रॉप। आंखों के लिए आई ग्रिड वटी और आई ग्रिड ड्रॉप भी है, कान के लिए एयर ग्रिड वटी भी, एयर ग्रिड ड्रॉप भी है। नाक में नस्य जो है चल रहा है बहुत देर से, धूम नस्य भी चल रहा है और जल नस्य भी चल रहा है, उसको स्टीम बोलते हैं। धूम नस्य जो है वो अलग चल रहा है। फिर जल नीति सूत्र नीति अलग चल रही है। अणु तेल से, बादाम रोगन से, अखरोट से, ओह ज्योतिष्मती से नस्य हम अलग चल रहा है। ये सारी चीज़ें ना सब अंदर का ये गड़बड़ घोटाला ठीक कर देती हैं। सदियों पुरानी चीज़ें थी। अच्छा स्वामी जी, हमें इंडिया टीवी ने उसको घर घर पहुंचा दिया। बार बार हमारे मुंह से आज निकल रहा है थैंक यू इंडिया टीवी। थैंक यू और हम स्वामी कहेंगे जी, थैंक आपको यू भी। स्वामी जी आपको, कभी आप भारत क्योंकि टीवी कर दो अगर कल को। आप नहीं होते तो आपने कोविड राह काल में नहीं आप दिखाई सोचिए होती। करोड़ों लोगों को योग के जरिए कैसे हम कोरोना को दूर रख सकते हैं, स्वस्थ रह वो सकते हैं, नाम कैसे प्रसिद्ध पता हो लगता गया है। तो उसके लिए स्वामी जी आपको हम धन्यवाद कहते हैं और तमाम वो लोग जो लगातार आपके साथ जुड़े हैं पिछले 2-3 साल से। स्वामी जी, आजकल लोगों को सूखी खांसी की भी काफी शिकायत हो रही है और कई लोग तो खांसी आने के बाद भी पूरी तरह से खांस नहीं पाते हैं और बेचैनी रहती है, तो इसके लिए क्या उपाय है? ये सूखी खांसी बड़ी खतरनाक होती है जी। तो एक तो सूखी खांसी के लिए देखो, ये कंठामृत, ये तो आप लोग भी रखा करो। कभी कभी मैं देखता हूँ एंकर खू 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 करने लगता है, हमारे तो लिए कैमरे के सामने हुसैन बड़ा रखते हैं स्वामी जी। अनकंफर्ट फील करते अनीता हैं। मैम तो भी आप रखती हैं। सब लोग एक रखते हैं ना, तो ये कंठामृत रखा करो। ट्रेडिशनली वो लवंग आदि, खदीर आदि, मुलेठी, काली मिर्च, मिश्री, उसको या हल्दी अदरक, उसको चूसने से भी खांसी ठीक होती है। सूखी खांसी के लिए सीतोपल आदि बड़ी जबरदस्त है। कफ वाली खांसी के लिए त्रिकटू या स्वासारी पाउडर हम देते हैं। और ये सीतोपल आदि जो चूर्ण है, पाउडर है ना, ये सूखी खांसी के लिए। घर में भी थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी तुलसी, शहद मिला करके थोड़ा थोड़ा करके चाट लो। पहले सबको पता होता था। बनफसा और बासा पहले घरों में लगा के रखते थे लोग, इसका काढ़ा पी लिया करते थे। अब हमने ये रेडीमेड बना दिए। ये जो है एलो स्वासारी, और ये स्वासारी प्रवाही एक्स्ट्रा पावर तैयार कर दिया बहन इसमें। हो बड़ा जबरदस्त स्वासारी प्रवाही, गर्म पानी में डाल के पियो, सूखी खांसी छूमंता। इतना जबरदस्त काम। हाँ, जिनको खांसी है वो मुलेठी का पानी पी सकते हैं, अकेला मुलेठी का भी क्वाथ देते हैं और स्वासारी क्वाथ भी देते हैं। और सूखी खांसी के लिए और कफ को बहुत अंदर जमा हुआ है तो नशे भी करो, साथ में स्वासारी और पंचकोल दोनों पी लो, सब फर्स्ट क्लास। और अब तो
इस बार बरसात खूब ही है, सर्दी भी कड़ाके की आने वाली है। दूध में हल्दी आज मिला तो स्वामी जी कड़ाके की बारिश हो रही है। जाता जाता मानसून लौट आता है, समझ नहीं आता है। ऐसे काले काले बादल यहाँ एनसीआर में छाए हुए हैं। च्यवनप्रभा ले लेना। खूब गरज के बादल बरस रहे हैं। अरे आज तो 3 बजे से बरस रहा है, हम 3 ही बजे से उठे हुए हैं। जी अच्छा स्वामी जी, अब थोड़ी सी हम किडनी की भी बात कर लेते हैं। नेचर की स्टडी के मुताबिक जिन लोगों को किडनी से जुड़ी हुई दिक्कत थी, कोरोना पॉजिटिव होने के बाद उनकी परेशानी बढ़ गई। तो किडनी को हेल्दी रखने के लिए आप योग तो बताएं ही, और साथ ही साथ लीवर के लिए लिवोग्रिट लिवामृत तो मैं बताता हूँ, भूमि आंवला पुनर्नवा मकोई। और किडनी के लिए शीशम पीपल के पत्तों का रस और रिनोग्रिट, वो तो किडनी के हमारे पूरे नेफ्रॉन्स को अच्छा कर देता है। हाँ, ये बड़ा जबरदस्त है। मस्तिष्क पर असर आ गया हो तो मेमोरी ग्रिड मेधावटी ले लेना, उससे ब्रेन के न्यूरॉन्स, लंग के अल्वोलाइज, ये अलग अलग सेल्स के नाम है, उसके लिए श्वासारी और ब्रोनकोम। और किडनी पर असर आ गया है तो रिनोग्रिड, ट्राइघन, कोरिघन, नीम पीपल के पत्तों का रस, वृक्कदोष, क्वाथ, ये सब बड़ी जबरदस्त चीज है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।